आज हमारे साथ हैं डॉक्टर एसपी गुप्ता सर, जो मशहूर सर्जन हैं। और सर आए हुए थे आज उद्घाटन समारोह में। निःशुल्क चिकित्सा कैंप के उद्घाटन सर द्वारा किया गया है। तो सर द्वारा जानते हैं कि क्या कहना चाहेंगे सर इसके बारे में कुछ। बहुत अच्छा इन कैंप सुचारू रूप से किया जा रहा है और गरीब मरीजों को काफ़ी ही सुविधा दिया जा रहा है, जिसके लिए अति गरीब मरीजों के लिए इलाज और रहने के लिए भी मुफ्त चिकित्सा व्यवस्था किया जा रहा है। डॉक्टर सुरेंद्र कुमार ने समाज के लिए बहुत ही अच्छा काम कर रहे हैं। लोगों का लाइफ स्टाइल काफ़ी चेंज कर गया है, परंतु आज के दिन में इस तरह का केसेस काफ़ी मिल रहे हैं जो सुधार लाने की आवश्यकता है। जी जी। और सर आपको भी थोड़ा बहुत जो प्रॉब्लम था उसका ट्रीटमेंट हमको भी थोड़ा तो क्या कैसा रहा सर? काफ़ी अच्छा, काफ़ी अच्छा, काफ़ी अच्छा। ओके सर, थैंक यू सर। थैंक यू।